आज तक आपने बहुत सारे शहर और गांव देखे होंगे। पूरी दुनिया में ऐसे बहुत से गांव हैं जो खुद में बहुत ही अजीबोगरीब हैं। हर गांव के लोगों का रहने का, खाना पीना, रीति रिवाज और यहाँ तक कि तापमान सभी कुछ अलग होता है। पर आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे गाँव के बारे में जहाँ पर सभी लोग अंधे हैं, फिर चाहे वो स्त्री पुरुष हो या फिर पशु पक्षी, सभी अंधे हैं। इस गांव के पक्षी अंधेपन के कारण आसमान में उड़ नहीं पाते हैं और पेड़ों से टकराकर जमीन पर गिर जाते हैं। चलिए आपको बताते हैं इस गांव के बारे में कुछ और बातें। भारत में एक गांव मौजूद है जिसका नाम है टीलटेपक। इस गांव में जोपटेक जाति के लोग रहते हैं। इस गांव की आबादी करीब 300 है और यहाँ पर रेड इंडियन निवास करते हैं। ये लोग जन्मजात अंधे नहीं होते, पर जन्म लेने के कुछ समय बाद सभी को दिखाई देना बंद हो जाता है और यहाँ के लोग पत्थरों के बिस्तर पर सोते हैं और खाने में सेब, मक्का और मिर्च खाते हैं। इन लोगों के पास आज भी लकड़ी के बने हुए औजार हैं। टीलटेपक गांव में एक सड़क के किनारे लगभग 70 झोपड़ियां बनी हुई हैं जिनमें ये लोग रहते हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनकी झोपड़ी में खिड़की और दरवाजे भी नहीं लगे हैं, और ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ के सभी लोग अंधे हैं और उन्हें रोशनी की जरूरत नहीं पड़ती। इन लोगों को सुबह होने का अंदाजा पक्षियों की आवाज़ से होता है और शाम के समय ये सभी लोग एक जगह जमा होकर खाना पीना खाते हैं, नाचते हैं, गाते हैं। यहाँ के लोगों का मानना है कि इस गांव में एक लाव जुएजा नाम का एक पेड़ मौजूद है जिसे देखने से यहाँ के लोग अंधे हो जाते हैं। पर इस बात में बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है क्योंकि जो टूरिस्ट आते हैं वो इस पेड़ को देखकर अंधे नहीं होते। और बता दें कि वैज्ञानिक ने बताया है कि यहाँ लोगों के अंधे होने का कारण एक प्रकार का कीटाणु होता है जो एक काली मक्खी के काटने से कीटाणु शरीर में फैल जाता है, जिसके कारण आंखों की नसें काम करना बंद कर देती हैं और व्यक्ति जल्दी अंधा हो जाता है। नेक्स्ट 9 स्पिरिचुअल की रिपोर्ट। ओम